सोचो, एक पूरा शहर था और आज उसे जंगल ने निगल लिया। यह है अंडमान का रॉस आइलैंड। कभी ये ब्रिटिशर्स का पावरफुल एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर हुआ करता था, जहां ऑफिसर्स, चर्च और बिल्डिंग्स सब कुछ था। लेकिन आज यहाँ सिर्फ टूटी हुई बिल्डिंग्स और उनके ऊपर उग चुके बड़े बड़े पेड़ दिखते हैं। ऐसा लगता है जैसे नेचर ने धीरे धीरे पूरे शहर को वापस अपने अंदर ले लिया हो। सोचो, इतनी पावरफुल जगह का ऐसा एंड। और ऐसे ही यूनिक और माइंड ब्लोइंग प्लेसेस देखना चाहते हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करो।